अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, एक दोस्त ने सवाल किया कि घर में परिंदे पालना कैसा है और खुसूसन तोते पालना जायज है या नहीं। इस्लाम इस हवाले से क्या कहता है? क्या परिंदों और जानवरों के भी इस्लाम में हुकूक हैं या नहीं? यह बड़ा बेहतरीन सवाल है। जब लोग इस्लाम पर एतराज कर रहे हों, वहां जानवरों के हुकूक की बात करना कमाल की बात है। इस्लाम सिर्फ इंसानों की बात नहीं करता, बल्कि जानवरों के हुकूक की भी बात करता है। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में हम आपको तफसील से जानवरों के हुकूक और परिंदों को घर में रखने के हवाले से बताएंगे। प्यारे दोस्तों, वीडियो का आगाज करने से कबल आपसे एक इल्तिमास करना चाहते हैं कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सबसे पहले आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आपको अपलोड होने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन हासिल हो सके। प्यारे दोस्तों, इस्लाम ऐसा मजहब है जो नाजायज पानी बहाने की भी इजाजत नहीं देता। इस्लाम जहां इंसानों के हुकूक की बात करता है, वहीं परिंदों और जानवरों के हुकूक की भी बात करता है। इस्लाम से पहले अरब जानवरों पर जुल्म किया करते थे। अरबों का तरीका यह था कि दो आदमी शर्त लगाते और फिर ऊंट बांध कर खड़े हो जाते। हर एक बारी बारी अपना ऊंट ज़िबा करता चला जाता। जो रुक जाता वो हार जाता। उन जानवरों से दावत की जाती और उसे सखावत की अलामत समझा जाता। बेरहमाना तरीके से जानवरों को ज़िबाह किया जाता था। एक जुल्म यह था कि जिन दो जानवरों की जोड़ी होती, अगर उनमें से एक मर जाता तो दूसरे जानवर को मरने वाले जानवर की कब्र पर बांध देते। फिर न उसे घास देते और ना ही पानी। भूखा और प्यासा रखकर उसे मार दिया जाता। यह सितम सरेआम होता था। अरबों की एक और तरह की संगदिली मुलाहिजा कीजिए। अरबों में जानवरों के साथ जुल्म इस तरह भी किया जाता था कि अरब जानवर को किसी चीज से बांधकर उस पर निशाना लगाते। बांधकर निशाना लगाने की भला क्या तुक। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस किस्म के जानवरों के गोश्त को नाजायज करार दिया और फरमाया किसी ज़िहरू चीज को इस तरह निशाना ना बनाया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ मना नहीं फरमाया, बल्कि जानवरों के हुकूक की भी बात की। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो भी मुसलमान खेती लगाए या पौधा लगाए, फिर कोई इंसान या परिंदा या चौपाया उसमें से खा ले तो वो उसके लिए सदका होगा। कितनी बड़ी बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दी। सदक़े की एक किस्म यह भी है। एक शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपने हौज में पानी भरता हूं अपने ऊंटों को पानी पिलाने के लिए। किसी दूसरे का ऊंट आकर उसमें से पानी पीता है तो क्या मुझे इसका अजर मिलेगा? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर तर जगह रखने वाले में अजर व सवाब है। प्यारे दोस्तों, ये है इस्लाम। इस्लाम अपने मानने वालों में किस कदर हसासियत पैदा करता है, यह हदीस सुने जो बिल्ली को तकलीफ देने वाली औरत से मुताल्लिक है। हजरत इब्ने उमर और अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक औरत को एक बिल्ली के सबब अजाब हुआ था कि उसने उसको पकड़ रखा था, यहां तक कि वो भूख से मर गई। ना तो उसको कुछ खाने को देती थी और ना उसको छोड़ती थी कि हशरातुल अर्ज यानी जमीन के कीड़े मकोड़ों से अपनी ग़िज़ा हासिल कर ले। इस्लाम अपने मानने वालों को मना कर रहा है कि किसी जानवर पर अजियत ना की जाए। और वैसे जानवर भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होते थे। एक बार एक ऊंट आया, उसने आकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में सर रख दिया
आपने ऊंट के मालिक को बुलाया और बुलाकर कहा, ऊंट तेरी शिकायत कर रहा है, तू इससे ज्यादा काम लेता है और चारा कम डालता है। मालिक ने कहा, जी ऐसा ही है, आइंदा ऐसा नहीं होगा। एक दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबाए किराम रिजवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन के साथ किसी सफर के पड़ाव में थे। आप जरूरत से कहीं तशरीफ ले गए। जब वापस आए तो देखा कि एक साहब ने अपना चूल्हा ऐसी जगह जलाया है जहां जमीन पर चूंटियों का सुराख था। ये देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त किया कि ये किसने किया है। उन साहब ने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने किया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसको बुझाओ। गर्ज ये थी कि उन चूटियों को तकलीफ ना हो। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक सफर में थे कि आप अपनी जरूरत के लिए गए। हमने एक चिड़िया देखी जिसके साथ 2 बच्चे थे। हमने उन बच्चों को पकड़ लिया। वो चिड़िया आकर जमीन पर बिछाने लगी। इतने में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां आ गए और ये देखकर फरमाया, इस चिड़िया का बच्चा लेकर किसने इसे बेकरार किया है, इसके बच्चे को वापस करो। और आपने चींटियों की एक बस्ती को देखा जिसे हमने जला दिया था, तो पूछा, उसको किसने जलाया है? हम लोगों ने कहा, हमने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आग से अजाब देना आग के मालिक के सिवा किसी को जेब नहीं देता। प्यारे दोस्तों, ये थी जानवरों के बारे में चंद अहादीस मुबारका। अब आइए उस सवाल की तरफ कि तोता पालना या घरों में परिंदों को रखना जायज है या नहीं। प्यारे दोस्तों, घरों में परिंदे रखना और उनको पालना शरअन जायज है। उलमाए किराम ने लिखा है कि शरीयत में परिंदे रखने की घर में कोई मुमानियत नहीं की गई। बुखारी शरीफ की एक रवायत है जिसके रावी हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हो हैं। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि उनके भाई अबू उमैर ने एक चिड़िया पाल रखी थी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ लाते तो पूछते थे, ए अबू उमैर, नगीर यानी बुलबुल का क्या किया? वो बच्चा उस परिंदे से खेलता था। प्यारे दोस्तों, इस रिवायत से मालूम होता है कि हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हो के घर में उनके भाई ने परिंदा पाल रखा था और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बारे में दरियाफ्त फरमाते थे। आपने उसे रखने से मना नहीं किया। इससे मालूम होता है कि परिंदों को घर में पालने की इजाजत है। फिर एक चीज और भी है कि परिंदों को पिंजरे में कैद करके भी रखा जा सकता है। यही हदीस इस वाक़े पर दलील है। जाहिर है परिंदे वैसे तो आजाद रहते हैं, घर में उन्हें कैद करके ही रखा जाता है। अलबत्ता एक चीज और है कि परिंदों के खाने पीने का ख्याल रखा जाए। अगर किसी ने परिंदों को भूखा प्यासा रखा तो उसके लिए सख्त वाईदें हैं। एक हदीस में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खुदा ने हर चीज पर एहसान करना फर्ज किया है, इसलिए जब तुम लोग किसी जानवर को मारो तो अच्छे तरीके से मारो और जब जिबाह करो तो अच्छे तरीके से जिबाह करो। तुम में से हर शख्स अपनी छुरी को तेज कर ले और अपने ज़बीहा को आराम पहुंचाए। एक बार एक लड़का मुर्गी को बांधकर तीर से निशाना बना रहा था। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने उस मुर्गी को खोल दिया और मुर्गी के साथ उस लड़के को लेकर उसके खानदान में आए और कहा कि अपने लड़के को इससे मना करो, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरीके से जानवर या किसी जानदार को निशाना बनाने की मुमानियत फरमाई है। इसी तरह कुछ और लोग मुर्गी को बांधकर निशाना बना रहे थे। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो का गुजर हुआ तो वो लोग भाग गए। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा कि ऐसा किसने किया है? जो लोग ऐसा करते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको मलऊन करार दिया है। एक बार एक सहाबी रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
जब मैं बकरी को ज़िबाह करता हूं तो मुझे उस पर रहम आता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम बकरी पर रहम करते हो तो खुदा तुम पर रहम करेगा। दोस्तों, घर में जानवर और परिंदे रखे जा सकते हैं, तोते पाले जा सकते हैं, मगर उन्हें तकलीफ और अजियत नहीं दी जा सकती। अल्लाह ताला हमें और आपको इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी वीडियो जरूर पसंद आई होगी। आपसे गुजारिश करते हैं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और इसके साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। आपसे इजाजत चाहते हैं। अल्लाह हाफिज।